अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हो और अपनी वीडियोस में ऐसे Emotional damage. साउंड इफेक्ट्स डालना चाहते हो तो ये दो वेबसाइट तुम्हारे बहुत ज्यादा काम आएंगी। और दूसरी वाली तो मैं पर्सनली यूज करता हूँ। तो नंबर 1 पर है myinstant.com। इस वेबसाइट में तुम्हें हर सिचुएशन में यूज होने वाले साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे जिन्हें तुम इजीली डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। एंड दूसरी वेबसाइट है getyarn.io। इसमें आप कोई भी फ्रेज या डायलॉग सर्च करते हो तो पूरे इंटरनेट से उससे रिलेटेड क्लिप्स निकालकर आपको दे देगी और जिसे आप कहीं भी यूज कर सकते हो। फॉलो मी फॉर मोर सच कंटेंट।